132 का 33.1/3% प्लस 128 का 62.1/2% का मान ज्ञात करना है। ठीक है, तो आपको 132 का मतलब गुना 33.1/3 1/3 हो गया, प्लस 128 गुने 62.1/2 को हल करिएगा तो आपको 5/8 आ जाएगा। ठीक है, तो 3 से आप 32 को काटिएगा, 132 को, तो 44 बार में, और 8 से आप 128 को काटिएगा तो 16 बार में आ जाएगा। तो 44 प्लस 80 बराबर 124।